फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं आपके सामने एक है ये होम थिएटर जो कि मैंने इसे ओपन करके रखा हुआ है। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं और इसका मैं आगे का आपको पैनल दिखा दूं तो इस तरीके से इस पर ब्लूटूथ कार्ड भी मैंने लगाया है, मॉडिफाई किया हुआ है थोड़ा सा, क्योंकि इस पर पहले जो है बिना ब्लूटूथ का था तो इस पर मैंने ब्लूटूथ के कनेक्ट किया हुआ है। तो इस पर अब कस्टमर ने बोला है कि इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है कि ये मतलब कि ये कुछ दिन पहले से भी करता था पर अब ज़्यादा कर रहा है ये दिक्कत। इस पर ये दिक्कत आ रही है, ऑन होता है जैसे हम आवाज़ बढ़ाते हैं थोड़ा सा भी तो ये पूरा बंद होके फिर चालू होता है, मतलब पूरा रीस्टार्ट हो जाता है। तो इसमें क्या दिक्कत है, कहाँ से सही होगा, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के जरिए बताने वाला हूँ। तो देखिए इस पर ये तो ऑक्स हैं जो कि पीछे से हम यहाँ पे इनपुट कराते हैं, ऑक्स इनपुट। यहाँ पे देखिए ऑडियो इन लिखा है, ये इसके वायर हैं, ये इसके ऑडियो आउट है, रेड एंटीना है जो ग्रीन वायर में कनेक्ट है। और इधर ये आप देख पा रहे हैं जो मैंने कनेक्ट किया, जैक मैंने नहीं लगाया है, उसकी जगह मैंने वायर कनेक्ट करके इस तरीके से पॉजिटिव निगेटिव 5 वोल्ट सप्लाई इस पर कार्ड पे दे दी है जिससे कि कार्ड चालू हो जाए। तो इस पर मैं सप्लाई लगाता हूँ इस तरीके से। देखिए मैंने सप्लाई को लगाया, स्पीकर आया और देखिए ब्लूटूथ मोड बोलता है और उसके बाद ये रह जाता है। ये देखिए इस तरीके से देखिए ब्लूटूथ मोड ऑन होते ही ये देखिए बंद हो जा रहा है, कभी कभी ऑन हो जाता है और जो है आवाज़ बढ़ाते ही ये बंद हो जाता है। तो इसमें मैं आपको बता दूं ये एक नई तरीके की समस्या है, मतलब कि ये आपको जल्दी कोई नहीं बताने वाला है। तो मैं इस सप्लाई को निकाल देता हूँ क्योंकि बार बार ये बोल रहा है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें ट्रांसफार्मर लगा हुआ है और इससे देखिए एसी आउटपुट हुई है 12 वोल्ट जो कि इस पे गई है ब्रिज रेक्टिफायर में। और इधर ये देखिए एक ये कैपेसिटर लगा, एक ये देखिए दोनों, ये वाला है 25 वोल्ट का 2200 माइक्रोफैरड। ये देखिए आप देख पा रहे हैं 25 वोल्ट पे 2200 माइक्रोफैरड। और दूसरा वाला ये देखिए 4700 माइक्रोफैरड है और ये आपका 25 वोल्ट पे है। तो ये दोनों कैपेसिटर जब वीक हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, मतलब तभी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो सबसे पहले हम इन कैपेसिटर को एक बार टेस्ट करते हैं। अब हम इस पर सप्लाई को लगाते हैं तो आप देख पा रहे हैं हमने लगाया और देखिए ब्लूटूथ बोल के रह जाता है, ये देखिए ऑन नहीं हो पा रहा है। और अब हम देखिए इसी जगह पे अब हम इसके सर्किट के वोल्टेज को चेक करेंगे। मल्टीमीटर को आपको 20 वोल्ट डीसी पर रखना है इस तरीके से और आपको यहाँ पे लगा के रखना है। देखिए दोनों कंडेंसर पे लगा के चेक करना है। तो आप देख पा रहे हैं इधर ये 15 वोल्ट के लगभग एक पे आ रहा है, 15-16 वोल्ट। और दूसरे कैपेसिटर पे हम देखेंगे इस कंडेंसर पे तो यहाँ पे आपका देखिए ये 9 वोल्ट आ रहे हैं। देखिए 9 वोल्ट के राउंड है, ये देखिए 12 वोल्ट होते ही ऑन होने करता है पर ये 9 वोल्ट है क्योंकि ये कैपेसिटर हो चुका है ख़राब। तो उस जगह पे अब आपको लेना है एक ये 4700 माइक्रोफैरड का 25 वोल्ट का। तो आपको उससे निकालने से पहले आपको इसको लगा देना और निगेटिव और पॉजिटिव को मतलब प्लस माइनस को आपको देख करके लगाना है, माइनस इधर और प्लस उधर। तो इधर देखिए अब हम इस पर देखिए नया कंडेंसर लगाएंगे। देखिए बाबा ब्लूटूथ करके रह जा रहा है तो देखिए अब हमने नया कंडेंसर को माइनस से और प्लस को प्लस से कनेक्ट करते ही देखिए ये इस तरीके से चालू हो गया और कनेक्ट भी हो गया। तो देखिए मेन दिक्कत इस कंडेंसर की थी। तो जैसा कि आपने देखा कि हमने इसे कितने आसानी से आपको बता दिया कि आप एक कंडेंसर को बदल के ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये प्रॉब्लम आपको जल्दी कोई नहीं बताएगा। तो इसमें मैं आपको अब इस जो है सॉन्ग को बजा के दिखाता हूँ कि किस तरीके से गाना बज रहा है या बेस मारने पे कि नहीं बज रहा है। तो देखिए इस तरीके से देखिए बेस भी अच्छा निकाल रहा है, ये देखिए आप देख पा रहे हैं, ये देखिए। और देखिए उधर एक वो साउंड मैंने कनेक्ट किया है इसी में और देखिए इधर ये ब्लूटूथ पैनल पे भी ऑन है इस तरीके से। और अब हम आपको और वॉल्यूम भी बढ़ा करके 50 हो गई है और देखिए बिल्कुल भी कोई भी ड्रॉपिंग नहीं आ रही इस पर वोल्टेज की और बराबर ये वर्क कर रहा है। तो इसमें ये दिक्कत थी कैपेसिटर की। तो इस तरीके से आप भी सही कर सकते हैं इसको, बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। तो देखिए इस तरीके से मैंने आपको बताया कि आप कितनी आसानी तरीके से इसे कर सकते हैं। तो अब आपको इस कैपेसिटर को निकाल के फेंक देना है और इसको आपको इधर से लगा के सोल्ड कर देना है। बस आपको इतना करना है और बस आपको ओके हो जाए। अगर आप नहीं भी हटाते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लगा दीजिए, नो प्रॉब्लम। बट आप इसको निकाल, जब ख़राब है निकाल के बाहर करिए, इसको उधर से लगा दीजिए, अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से करके आप इसे सही कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसा ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन कर लें ऑल में प्रेस। तो थैंक यू।